हेलो वो जी, बर्फ़ हाले पै रही है। हूँ मैं बत्ती दे अगे होवगा फिर ही को नज़र आऊँगा सही। वेख्या बर्फ़ पै रही है हाले भी। गड्डियाँ दो डुब्बी हैं। सफाई सारी ओ परों तक सफाई करके आया सारी पिछे। है सारी आउन लगे ना लोग फिरन के साढ़े को करा लैन पैसे दे देन। बंदा चलो होंगे $20-30 दे देंगे कोई मसला नहीं होंगे। लेकिन कोई ज़्यादा लोग जो होंगे ना आते हैं सानू इन्ने रुपये दो फिर करांगे। लेकिन अपना काम सेट कर लिया। देख लो जो हो गया सब कुछ। अच्छा दोस्तों, तो आज दूसरा दिन है स्नो का। ये देख सकते हैं अभी भी लोग सफाइयाँ कर रहे हैं अपनी स्ट्रीट्स में। हम भी अभी बाहर निकले हैं। कल का तो घर पे ही था, कल घरों ही निकले। अभी थोड़ी टूर पे जा रहे हैं, देखने जा रहे हैं कि कहाँ कहाँ मतलब है कि स्नो पड़ी हुई है। यहाँ तो ओवर आई थिंक 4 हुई है स्नो कनेक्टिकट में। न्यूयॉर्क में तो वो बता रहे थे ओवर 2 फुट हुई है। तो ये लोग फिर भी नहीं आराम करते घर में। असी मातड़ में निकले हैं। इतों हूँ हाईवे तो चढ़ जाना है। हाईवे पता ही नहीं लगना बर्फ पई है या नहीं पई। In half a mile, take exit 5E for Connecticut 3 South toward Weathersfield. Weathersfield वो पीछे भी आ रहे हैं गाड़ियों में। क्या नज़ारा है। इतों पुलिस तो बच गए हैं। बस किसी टाइम ताक रहती कोई होवे बनाया ऐसा। वेख लो वो है हाईवे सुक भी गया हूँ तो पता ही नहीं लगता बर्फ पई है या नहीं पई। है गड्डी दे अगे बर्फ उड़ती पई हूँ क्योंकि गड्डी स्पीड च आई है ना। कनेक्टिकट है। दूसरे टाउन से जा रहे हैं न्यूइंगटन घूमन फिरन लई। Continue for 4 miles. एक तो लैन चो गड्डी बाहर हो जाए तो मेरी गड्डी बोलन ला जाती कूं कूं कूं। वेखो फिर बोलती पई। बड़ी सेफ्टी वाली फीचर्स होंगे ने इन्होंने कारां च। 2020 जड़ियाँ आ रही हैं नैक्सट जनरेशन कार बहुत फीचर्स ने। आपको 5 के महीने होए ना गड्डी लिया। टोटली ब्रांड न्यू है। हाईवे चढ़ आया दूजे हूँ गड्डी थोड़ी स्पीड च करिए नहीं तो पीछे लोग जड़े होंगे ना टींटी मारते पर हो जो। वेख लो हाईवे सुके है उड्डी है ना बर्फ। भाई ने बड़ी जल्दी है जान दी। मेरे तो भी स्पीड च है। लैक्सस चला रहा है। गड्डी नहीं आ रही सी भी नाल हो जाइए इधर। हाईवे इस तरह इतने कोई बर्फ ही नहीं पई ते कार हटा बर्फ ऊंजी बर्फ बन गया। हाँ जी, मेरा बेटा गाना सॉन्ग गाया होना सुन लवो। साइड डाउन लीजिए, साइड नहीं क्रॉस करनी। ऑलमोस्ट दूजे टाउन च आ चुके हैं।
की नज़ारे ने हर पासे स्नो दे। Take the next right onto Connecticut 287 West Prospect Street. ओके जी, ਹੁਣ ਨਿਊ ਇੰਟਰਲੈਂਡ 'ਚ ਪੈ ਗਏ ਹਾਂ ਅਸੀਂ। Continue on Connecticut 287 West for 3 miles. लोग इंजॉय कर रहे हैं, बाहरों तक सफाई हो रही है इतने। एक माइल ही दूर न्यू इंटन च बस एंटर होने वाले हैं। न्यू इंटन टाउन लाइन सी जिथे असी जा रहे हैं, वो चर्च है। बस इंजॉयमेंट करते रहो, इस तरह व्लॉग बनाते रहोगे। बस लविंग करते रहो, सपोर्ट करते रहो, सानू यही चाहिए कोई तुहाडे कोलों। लो जी, असी कनैक्टिकट न्यूइंगटन च आ चुके हैं। न्यूइंगटन कनैक्टिकट इत्थों शुरू होंदा है। Lane to turn left onto Berlin Turnpike, then turn right onto East Robbins Avenue. या भी टाउन बड़ा प्यारा है, गोरियां दा टाउन है। देखो इधर गोरे नहीं बहनते हैं, उन्होंने पता है क्योंकि नॉर्मली है उन्होंने वास्ते स्नो सब कुछ साढ़े वास्ते न्यू आता, लेकिन इन्होंने वास्ते सब कुछ पुराना ही होंदा है। तक कोई ढेर लगे है स्नो का। जी मैकडॉनल्ड है। Continue on East Robbins Avenue for 3/4 of a mile. लोग खा पी जा रहे हैं, आज संडे है, आज कोई काम शाम होंदा नहीं, बस लोग खान पीन वास्ते मैकडॉनल्ड ते किरे किरे निकल जाते हैं। जी न्यू इंग्लैंड इलाका है। हसन को क्या है के बेटे नु आई। हाँ जी, अगेन न्यूइंगटन एरिया वा। न्यूइंगटन इलाका जी, जगह जगह कांडोस बने ने, ते मकान विकने ते लगा है। लोग बेच रहे हैं, जा रहे हैं, क्योंकि ज़्यादा लोग स्नो नहीं पसंद करते। जिसम बुढ़े हो जाते हैं, वो आते नहीं रहना इसी इतों जाना है, तो बेसिकली वो छड़ जाते हैं इतने, तो लोग फिर और आ जाते हैं दूसरिया इलाकों। हम इतों असी जाना है लैफ्ट। बस लैफ्ट हो गई है, तो असी जाना लैफ्ट च। इतों मैं बाहर नहीं निकलना, तो मैं गड्डी च बह के ते ज़्यादा वीडियो बना रहा हूँ बस। असा हूँ के कर सकने जा, सानू आप नहीं करते हैं, असा हूँ के करिए। जो जी साढ़े डेस्टिनेशन आ गई है, हम जिधर असी जाना है, इन्ना दूर को नहीं हैगा। In 800 feet, your destination will be on the right. गड्डी शां शां कर रही है सिर्फ स्नो की वजह ना। है जी न्यूइंगटन एरिया।
ये डिपार्टमेंट ऑफ लेबर है। ਇਹ ਉਹ ਬਿਲਡਿੰਗ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਇੰਡੀਅਨ ਹੋਣ ਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਰੱਖੇ ਹੁੰਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਨਾ ਦੇਣ, ਤੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣ ਨਾ, ਅਗਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡੰਡਾ ਚਾੜ ਕੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਕਢਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਇੱਥੇ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੇ ਚੀਟ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗੀ। ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਖਣਾ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੇ ਘੰਟੇ ਇੱਥੇ ਇਹਦੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਆ, ਅਗਲੇ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੰਦੇ, ਬਹਿ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਖਾਂਦੇ। ਫਿਰ ਇਹ ਹਿਸਾਬ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਦੋਸਤੋ, ਫਰੈਂਕਲਨ ਐਵੀਨਿਊ ਹਾਰਟਫੋਰਡ ਮਸਜਿਦ ਹੈ ਬਣੀ ਫਰੈਂਕਲਨ ਐਵੀਨਿਊ, ਤੇ ਬਹੁਤ ਮਸਜਿਦ ਵੱਡੀ ਬਣਾਈ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਤੋਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਇਆ ਸੀ ਨਾ, ਆਈ ਥਿੰਕ 12 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਦਾਦੂ ਨਾਲ ਬਿਲਡ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਇਹ ਬਾਜ਼ਨੀਆਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਜੇ ਨਾ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਰਲ ਕੇ ਮਸਜਿਦ ਬਣਾਈ ਹੈ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਹੋਣ ਨਾ, ਤੇ ਉਹ ਆਪੇ ਲੜ ਕੇ ਮਰ ਜਾਣਗੇ ਕਿ ਮੇਰੀ ਮਸਜਿਦ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਮਸਜਿਦ ਹੈ। ਤੱਕ ਉਹ ਮਸਜਿਦ ਬਣੀ ਹੈ ਤੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਦੀ। ਹਾਂਜੀ ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਫਰੈਂਕਲਨ ਐਵੀਨਿਊ ਹੈ ਹਾਰਟਫੋਰਡ ਦਾ। ਬੈਂਕ ਗਿਆ ਸੀ ਮੈਂ, ਜ਼ਰਾ ਪੈਸੇ ਸ਼ੈਸੇ ਲੈ ਕੇ, ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜ਼ਰਾ ਵੀਡੀਓ ਇੱਥੇ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਹਾਰਟਫੋਰਡ ਡਾਊਨਟਾਊਨ 'ਚ ਹੋ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਤੇ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਚਲੋ ਥੋੜੀ ਇੱਥੇ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰ ਲਈਏ, ਇੱਥੇ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵਗੈਰਾ ਦਿਖਾ ਲਈਏ ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿ ਇੱਥੇ ਕੀ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਚੱਲਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਤਰੱਕੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਗੰਦੀ ਸਟੇਟ ਹੈ। ਹਾਰਟਫੋਰਡ ਬਹੁਤ ਗੰਦਾ ਹੈ, ਹਾਰਟਫੋਰਡ ਹੀ ਸਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਸਪੀਡ ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੋਂ 10 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਟੁਰ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕੰਮ ਤੇ ਟੁਰ ਕੇ ਵਾਪਸ ਕੰਮ ਤੋਂ ਘਰੇ ਆਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆ ਕੇ ਸੋ ਕੇ ਫਿਰ ਉੱਠ ਕੇ ਬੰਦਾ ਕੰਮ ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਬਸ ਸਟਰਗਲ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਥੋੜੀ, ਲੇਕਿਨ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ ਹਾਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਬਾਕੀ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਸਭ ਦਾ ਬਿਹਤਰ ਹੀ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਛੋਟੀ ਜੀ ਗੱਲ ਸੀ ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਲਵੀਏ। ਤੇ ਇਹ ਵੈ ਫਰੈਂਕਲਨ ਐਵੀਨਿਊ ਹਾਰਟਫੋਰਡ ਦਾ। ਜਿੱਧਰ ਤੁਸੀਂ ਤੱਕੋ ਦੇ ਸਪੈਨਸ਼ੀ ਕਾਲੇ ਵਗੈਰਾ ਗੋਰੇ ਜਿਹੜੇ ਰਾਮੀ ਹੋਣਗੇ, ਚਰਸ ਵਗੈਰਾ ਪੀਂਦੇ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਹੀ ਹੋਣਗੇ। मैं इतने फ़ोन पढ़ के तो सब कुछ तकान लग गया। ये फ़ोन पढ़ना हाथ से इलीगल है, बट फिर ही मैं क्या अपने वीरा हूँ तकाई है सब कुछ। यह हार्टफोर्ड डाउन टाउन है, हार्टफोर्ड डाउन टाउन। बिल्डिंग तो मारी वाला हार्टफोर्ड डाउन टाउन है। ये हार्टफोर्ड डाउन टाउन दी बिल्डिंग ने, देखो तुसी है। हार्टफोर्ड डाउन टाउन सिटी हाल है, सिटी हाल है। इत्थे मतलब हर चीज़ इत्थों जाती है। मतलब कि बिजनेस स्टार्ट करना है तो तुसी इस जगह जाके अपना लाइसेंस लेना है। इत्थे कोई बिजनेस भी तुसी गवर्नमेंट की इजाजत तो बगैर नहीं स्टार्ट कर सकते। आई मीन कर सकते हो, लेकिन तुहानू इजाजत लेनी पैंदी। पब्लिक लाइब्रेरी है। यस बेटा। कड़ियाँ कड़ियाँ उच्चियाँ बिल्डिंग ने देख लो। ओनली इन हार्टफोर्ड डाउनटाउन। हाँ जी, हाईवे हिट होने लगे हैं। असी वापसी है घरे ते। हुण जो हाईवे है हार्टफोर्ड का, इत्थे हर को मंगण वाला खड़े होंदा है। एक इन्हां लोकां ऐसे जिहड़े होंदे ने ना, साडे पाकिस्तान भी नहीं होंदे हैं। इन्हां नूं हर सहूलत है, इन्हां इत्थे मंगना ही मंगना होंदा है।
ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਮੰਗਣੇ 'ਚ। ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਇੰਡੀਅਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਵੀ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ, ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ 'ਚ, ਬਸ ਇਹੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸਾ ਲੱਭ ਜਾਂਦਾ। ਦਿਨ ਦਾ $1000 ਕਮਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਹੁਣ ਕਿ ਡਾਵਰ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਕੈਮਰਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵਾਂ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਪਿੱਛੇ ਬੈਠਿਆ ਵਾ, ਇਹ ਬੇਟੀ ਸੁੱਤੀ, ਉਹ ਜਾਗੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਬਸ ਘਰੇ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚ ਆਏ ਹਾਂ। ठीक है, लविंग करते रहो। हाँ जी, हम अपने वापस टाउन च आ गए हैं। हुण घरे हाल जाने पे बस इसी साडा व्लॉग। लाइक सबसक्राइब कमेंट ज़रूर करो कि अगली वीडियो तुहानू फिर दिखाइए इंशाअल्लाह जी। खुदा हाफिज़।